لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين أبو القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له ولا ذلك اللهم لعن الإصابة التي جاهدت الحسين عليه السلام والشايات وبايات وطابعات على قتله اللهم لعنهم جميعا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وخطابه الرشيد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين صلوات بجمع ہم میں سے ہر شخص آل محمد کے احسانات کا دائمی مقروض ہے لہذا جس جس لوح ضمیر اور تختیِ دید و دل پر آل محمد کے احسانات کے نقوش محفوظ ہیں وہ صلوات کو سہم امام سمجھ کے بلند آواز سے پڑھیں حضرات بہترین اشعار آپ ہمارے نایاب صاحب سے سماعت فرما چکے ہیں نظم کے بعد نثر میں ماحول کو برقرار رکھنا ذرا ایک دشوار گزار امر ہوتا ہے خاص طور سے جب ایسے اشعار سنا دیے جائیں مگر یہ بھی یقین ہے کہ ہاتھ میں دامن مشکل کشا کا ہے امیر المومنین کا ہے تو مودت کا یہ سفر جاری رہے گا اس روحانی سفر میں میں آپ سبھی حضرات کو اپنا ہم سفر بنا کے چلوں گا ایک بات جو کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ذکر اہل بیت کرنا یا کرانا کوئی احسان نہیں ہے اس لیے کہ کائنات کے ذرے ذرے پر آل محمد کا احسان ہے یہ ہمارے لیے شرف کی بات ہے ہمارا مقدر ہے ہمارا بخت ہے ہمارا نصیب ہے کہ آل محمد نے ہمیں اپنے ذکر کے لیے چن لیا ورنہ ان کا اصل ذاکر تو بس اللہ ہے اللہ کے علاوہ کوئی بھی ان کے ذکر کا حق ادا نہیں کر سکتا منت منے کہ خدمت سلطان ہمیں کنی منت شناس حضو کے بخدمت بداش دست کہ یہ تیرا احسان نہیں ہے کہ تو اس بادشاہ کی نوکری کرتا ہے بلکہ یہ تو اس شہنشاہ کا احسان ہے جس نے تجھ جیسے کو اپنی نوکری کے لیے رکھ لیا تو جہاں بھی ذکر اہل بیت کیا جائے یا کرایا جائے وہ آل محمد کا کرم ہے ہر ایک کا مقدر ہر ایک کا نصیب نہیں ہے اور ہر ایک کے پیچھے آپ زور بھی نہیں لگا سکتے کہ تم کیوں نہیں کرتے
इसलिए कि अल्लाह जिससे चाहे अपने वादे को पूरा करवाए। बहरहाल मैंने सूरह आले इमरान की एक मशहूर मारूफ आयत को सरनामा बयान करार दिया है, और जितनी देर भी गुफ्तगू करूँगा उसका मरकज महवर महसल सिर्फ और सिर्फ यही ख़ानदान होगा। इरशाद होता है कि इन्नल्लाह अस्तफा आदमा व नूहन, बस और बस सिर्फ और सिर्फ हमने इंतखाब किया, चुन लिया, मुंतखब किया, बरगुजीदा किया, सेलेक्ट किया, एलेक्ट किया आदम को और नूह को। आगे कहा वा आला इब्राहिम और इब्राहिम की औलादों को, फिर कहा वा आला इमरान और इमरान की ज़ुर्रियत को। और हमारा ये इंतखाब, हमारा ये चुनना, हमारा ये मुंतखब करना, हमारा ये बरगुजीदा करना किसी करिए तक महदूद नहीं था, किसी बस्ती तक महदूद नहीं था, किसी शहर तक महदूद नहीं था, किसी मुल्क तक महदूद नहीं था, बल्कि मैं अगर रब्बुल आलमीन हूँ तो मैंने जिन्हें चुना है ये मुस्तफ़ा अलल आलमीन है, यानी आलमीन पर मैंने इनका इंतखाब किया है। अलल आलमीन यानी जहाँ तक मेरी रुबूबियत जाएगी वहाँ तक इनके अख्तियारात जाएंगे, जहाँ तक मेरी रज़ाकियत जाएगी वहाँ तक इनकी हुकूमत और ममलकत होगी। बहरहाल बहुत ज़्यादा तमहीद में जाने का वक्त भी नहीं, क्योंकि तमहीद वहाँ होती है जहाँ खमसा पढ़ा जाए, अशरा पढ़ा जाए। एक मजलिस पढ़नी है 2+2=4 वाली बातें, मुझसे आप समात फरमा लें कि अल्लाह ने आदम का इंतखाब किया, नूह का इंतखाब किया, और उसके बाद अल्लाह ने कहा आला इब्राहिम, मैंने इब्राहिम की औलाद को चुना। तवज्जो, मुसलमानों में इख्तलाफ आदम के चुनने पर नहीं हुआ, नूह के इंतखाब पर नहीं हुआ, आले इब्राहिम पर भी नहीं हुआ। गाड़ी अटक गई जाके चौथी मंजिल पर, अब ये मुसलमानों का अपना नसीब है, जब उलझते हैं तो चौथी ही मंजिल पर उलझते हैं। चौथी मंजिल पर जाकर गाड़ी अटकी कि वह आला इमरान, यहाँ आले इमरान से मुराद कौन है? तो अब मुफस्सरीन के दो गिरोह बने। एक गिरोह ने यह कहा कि चूँकि हज़रत मूसा और हज़रत हारून के वालिद का नाम इमरान था, लिहाजा यहाँ आले इमरान से मुराद हज़रत मूसा और हज़रत हारून है। एक गिरोह ने कहा नहीं, खाली मूसा और हारून नहीं है, चूँकि बीबी मरियम के वालिद का नाम भी इमरान था, लिहाजा यहाँ आले इमरान से मुराद बीबी मरियम भी हैं और हज़रत ईसा भी हैं। आले मोहम्मद की फजीलत को छुपाने के लिए ये तफसीर बनाई गई और कहा गया या इससे मुराद मूसा हैं और या ईसा हैं। लेकिन आप देखें वो अल्लाह जो फिरौन के घर में मूसा को पलवाता है, वो मुनकर फ़ज़ाइल अली से फ़ज़ाइल अली भी लिखवा सकता है। अब आप अगर पूरी तरीके से मुतवज्जे हो जाएं तो मैं एक जुमला कहूँ। कोशिश यही की थी कि आले मोहम्मद की फजीलत दब जाए, आले मोहम्मद का रुतबा घट जाए, आले मोहम्मद के मर्तबे में कमी वाक़ हो जाए, मगर मैंने क्या कहा कि अल्लाह कादर मुतलक है, वो लिखवा लेता है। आपने कहा यहाँ आले इमरान से मुराद या मरियम है और ईसा हैं। चलिए मरियम तक बात समझ में आती है कि मरियम के बाप का नाम इमरान है, लिहाजा आले इमरान में मरियम आ गई, मगर ईसा कहाँ से आले इमरान हुए, क्योंकि ईसा का तो कोई बाप ही नहीं था। मैं बहुत तवज्जो चाह रहा हूँ, ईसा का तो कोई बाप ही नहीं था। जब बाप ही नहीं था तो भी ईसा आले इमरान में हुए कैसे, किस तरह हुए? का साहब आप समझे ही नहीं, बीबी मरियम की वजह से ईसा आले इमरान हो गए। अब जुमला सुन लीजिएगा, बीबी मरियम की वजह से ईसा आले इमरान हो गए, तो अभी भी तुम्हारी समझ में नहीं आया कि जब मरियम की निस्बत से ईसा आले इमरान हो सकते हैं तो फातिमा की निस्बत से हसन और हुसैन आले मोहम्मद नहीं हो सकते? एक सलावत भेजे मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। लिहाजा वहाँ ये बहस
कि साहब ये आले मोहम्मद कैसे हैं और किस तरह है। भाई नस्बत की बात है ना, तो जब मरियम की नस्बत से यहाँ आले इमरान हो रहे हैं ईसा, जबकि वो उनके नाना हैं, तो हसनैन आले मोहम्मद हैं। अब बात यह है कि ये इमरान है कौन, मुझे तो यही तक लाना है आपको। बहुत ज़्यादा तमहीद में मैं नहीं जा सकता, सिर्फ एक बात कहूँगा, परवरदिगार आलम ने तीन नाम लिए, आदम, नू और बेका आले इब्राहिम। हालांकि अगर आप किसी बच्चे से भी पूछें, यूं तो पैगंबर 124,000 है, उसमें 313 रसूल हैं और 313 रसूल के बाद 5 बड़े रसूल हैं, तो अब अगर आप उससे कहें कि भाई ज़रा अंबिया के नाम बताओ, तो बच्चा भी होगा तो वो बड़े बड़े यही नाम लेगा, आदम, आदम के बाद नू, नू के बाद इब्राहिम, इब्राहिम के बाद मूसा, मूसा के बाद ईसा। अब भी सरकार दो आलम का नाम, यही कुछ ज़ियारत वारसा में भी है, अस्सलाम वालेका या वारसा आदमा सिफतुल्लाह, अस्सलाम वालेका या वारसा नूहिन नबीअल्लाह, अस्सलाम वालेका या वारसा इब्राहिम खलीलिल्लाह, अस्सलाम वालेका या वारसा मूसा कलीमिल्लाह, अस्सलाम वालेका या वारसा ईसा रूहिल्लाह, अस्सलाम वालेका या वारसा मोहम्मद हबीबिल्लाह। बहुत तवज्जो रखिएगा, यानी आदम सिफतुल्लाह के वारिस पर सलाम, नू नबी अल्लाह के वारिस पर सलाम, इब्राहिम खलीलुल्लाह के वारिस पर सलाम, मूसा कलीमुल्लाह के वारिस पर सलाम, ईसा रूहुल्लाह के वारिस पर सलाम, हबीबुल्लाह के वारिस पर सलाम, सरकार दो आलम के वारिस पर सलाम। तो नाम यही लेगा तो उसूल यही होना चाहिए था कि अल्लाह आदम का जिक्र करता, आदम के बाद अल्लाह ने नू का तस्करा किया, तो अब तीसरी मंजिल पर कहता कि मैंने इब्राहिम को चुना। मगर इब्राहिम की बात नहीं की, देखिए मैं लॉजिकल बहस कर रहा हूँ और बस एक दो या तीन मिनट के अंदर नतीजा आपके सामने होगा इंशाल्लाह, फिर मैं नहीं बोलूँगा, आप खुद बोलेंगे। आला इब्राहिम, अल्लाह ने इब्राहिम का जिक्र नहीं किया बल्कि आला इब्राहिम कह दिया कि इब्राहिम की औलाद। हे परवरदिगार, ये तूने इब्राहिम की क्यों नहीं बात की, आला इब्राहिम क्यों कहा? कहा मैं इनका खालिक हूँ, मैं इनकी नियतों से वाकिफ हूँ, मैं इनकी ज़हनियतों से वाकिफ हूँ, मैं इनकी तबीयतों से वाकिफ हूँ, मैं इनकी खसलतों से वाकिफ हूँ, मैं जानता हूँ कि अगर मैं इब्राहिम का नाम लेके आला इमरान कहूँगा तो ये अपनी तफसीर के दावे में सच्चे हो जाएंगे कि आपने देखा आदम के बाद नू, नू के बाद इब्राहिम, इब्राहिम के बाद मूसा आ गए और ईसा आ गए, लिहाजा आले इमरान से मुराद मूसा और ईसा है, लिहाजा मैं आला इब्राहिम कहूँगा कि अब जहाँ नबूवत के लिहाज से, रसालत के लिहाज से इब्राहिम की आल ख़त्म होगी, आले इमरान उसके बाद से शुरू हो जाएंगे। नहीं नहीं, अभी भी बात सबकी समझ में नहीं आई, आखिरी आदमी तक पूरे पहले मुतवज्जे होइए, अगर बात समझ में ना आए तो मुझसे कहिए कि भाई आला इब्राहिम, बात हो रही है नबूवत की, यानी नबूवत के लिहाज से, रसालत के लिहाज से जहां इब्राहिम की औलाद रुक जाए, स्टॉप हो जाए, आले इमरान उसके बाद से शुरू हो जाएंगे। अभी भी नहीं पहुंच रहे हैं आप। मैं क्या कह रहा हूं, नबूवत के लिहाज से, रसालत के लिहाज से जहां आले इब्राहिम रुके, आले इमरान उसके बाद से होंगे, जहां इब्राहिम की आल रुक जाए वहां से इमरान की औलादें आगे बढ़ जाएंगी, इमरान की औलादें आगे बढ़ जाएंगी। अल्लाह ने कोई गोशा छोड़ा ही नहीं, इब्राहिम कहा ही नहीं, अल्लाह ने कहा आला इब्राहिम, इब्राहिम की औलाद। आइए जरा सा देखते चले, अभी हमारे जीशान भाई ने कहा, लोग कहते हमारे लिए हमारे यहाँ हाफिज नहीं होते, मैं आपको बता रहा हूँ, बस पूरी तवज्जो रखिएगा, नतीजा आ रहा है और बहुत खूबसूरत नतीजा, जरा सा गिन लें, देख लें इब्राहिम की औलाद कहाँ तक जा रही है। चलिए हजरत आदम से शुरू होते हैं। रसूल खुदा ने एक हदीस इरशाद फरमाई, अव्वलो मा खलक अल्लाह नूरी, अल्लाह ने सबसे पहले मेरे नूर को खल्क किया। रवायत करने वाला है जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी, जिसने 5 मोहम्मद का दौर देखा, इतना बड़ा सहाबी, हदीसे किसा का रावी, ऐसा मोतबर तरीन सहाबी, वो जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी कहते हैं कि फिर सरकार आगे बढ़े
और उन्होंने कहा अना व अलीयुन मिन नूरिन वाहिद, मैं और अली एक नूरे वाहिद से। इसे हदीस सिलसिला कहते हैं। बाद में सरकार फरमाते हैं जाबिर सुनो, आदम की पेशानी में जब हमारा नूर आया तो अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करें। यानी आदम को सजदा आदम की वजह से नहीं था, हमारे नूर की वजह से था जो आदम की पेशानी में आ गया। ये नूर आदम की पेशानी में आया, नूरे वाहिद है। आया किसकी पेशानी में? आदम की पेशानी में। जब आदम की पेशानी में ये नूर ज़ौफ़शा हुआ तो फरिश्तों की जबीने आदम के आगे झुक गई। जो एक नहीं झुका वो मर्दूदे बारगाह हो गया, लईन हो गया, मर्दूद हो गया, लानती हो गया। आगे सरकार फरमाते हैं आदम को अल्लाह ने खल्क ही किया था जमीन के लिए। इन्नी जाइलुन फिल अर्ज खलीफा, मैं जमीन पर एक खलीफा बनाने वाला हूं। आदम आ गए जमीन पर इस नूरे वाहिद के अमीन बनकर, इस नूरे वाहिद के अमीन बनकर आदम जमीन पर आ गए। जब आदम दुनिया से जाने लगे तो आदम ने यही नूर अपने बेटे शीश की पेशानी में चमकते हुए देखा। तवज्जो रखिएगा, आदम ने यही नूर हजरत शीश की पेशानी में चमकते हुए देखा। शीश गए तो उन्होंने अपने बेटे अनूश की पेशानी में यही नूर चमकते हुए देखा। आदम की पेशानी से ये नूरे वाहिद शीश की पेशानी में गया, शीश की पेशानी से ये नूरे वाहिद अनूश की पेशानी में आया, अनूश की पेशानी से ये नूर महलाइल की पेशानी में आया, महलाइल की पेशानी से ये नूर ब्यावर की पेशानी में आया, ब्यावर की पेशानी से ये नूर मतूशा की पेशानी में आया, मतूशा की पेशानी से ये नूर शामिख की पेशानी में आया, शामिख की पेशानी से ये नूर इदरीस की पेशानी में आया, इदरीस की पेशानी से ये नूर लमक की पेशानी में आया, लमक की पेशानी से ये नूर नूह की पेशानी में आया, नूह की पेशानी से ये नूर साम की पेशानी में आया, साम की पेशानी से ये नूर अरफशद की पेशानी में आया, अरफशद की पेशानी से ये नूर शामिक की पेशानी में आया, शामिक की पेशानी से ये नूर काने की पेशानी में आया, काने की पेशानी से ये नूर कीनान की पेशानी में आया, कीनान की पेशानी से ये नूर शाहरुख की पेशानी में आया, शाहरुख की पेशानी से ये नूर नाहूर की पेशानी में आया, नाहूर की पेशानी से ये नूर तारिक की पेशानी में आया, तारिक की पेशानी से ये नूर इब्राहिम की पेशानी में आ गया। भैया सुकून टूट जाए ताकि मैं बात आगे कर सकूं। ये नूर कहां तक आया? आदम की पेशानी से, बोलिए मुझसे, इब्राहिम की पेशानी तक। अब इब्राहिम है शजारतुल अंबिया, अंबिया का शजर। यहां से चलेंगी दो शाखें, एक बेटा इब्राहिम का इस्माइल है, एक बेटा इसाख है। इसाख से जो नस्ल चली वो अंबिया बनी इसराइल की नस्ल चली, जिसमें 70,000 से ज्यादा पैगंबर हुए। वो नस्ल कहां पे जाके रुकी? भाई बोला तो करे ना, वो नस्ल कहां पे जाके रुकी? हजरत ईसा पे। सुकून टूट जाएगा, हजरत ईसा पर। यानी इब्राहिम की नस्ल जो ईसा से चली वो ईसा तक पहुंची। इब्राहिम की नस्ल जो ईसा से चली वो ईसा तक पहुंची और ईसा को चौथे आसमान पर उठा लिया गया। अब जो इस्माइल से नस्ल चली तो अल्लाह ने इस नूरे वाहिद को ईसा की पेशानी में नहीं रखा, इब्राहिम से इस्माइल की पेशानी में इस नूरे वाहिद को मुंतकिल किया। इस्माइल इस नूर के अमीन बन गए। इस्माइल के बाद
ये नूर केदार की पेशानी में आया, केदार के बाद साबित की पेशानी में आया, साबित के बाद सलमान की पेशानी में आया, सलमान के बाद हमयसा की पेशानी में आया, हमयसा के बाद औद की पेशानी में आया, औद के बाद अदनान की पेशानी में आया, अदनान के बाद मुजर की पेशानी में आया, मुजर के बाद नजार की पेशानी में आया, नजार के बाद इलियास की पेशानी में आया, इलियास के बाद मुद्रका की पेशानी में आया, मुद्रका के बाद हुजैमा की पेशानी में आया, हुजैमा के बाद कनाना की पेशानी में आया, कनाना के बाद मालिक की पेशानी में आया, मालिक के बाद फहर की पेशानी में आया, फहर के बाद गालिब की पेशानी में, गालिब के बाद लवी की पेशानी में, लवी के बाद मुर्रा की पेशानी में, मुर्रा के बाद काफ की पेशानी में, काफ के बाद अदी की पेशानी में, अदी के बाद कलाब की पेशानी में, कलाब के बाद कुसई की पेशानी में, कुसई के बाद अब्द मनाफ की पेशानी में, अब्द मनाफ के बाद हाशिम की पेशानी में, हाशिम के बाद अब्दुल मुत्तलिब की पेशानी में। हैदरे अब्दुल मुत्तलिब की पेशानी तक आया। फजाइले अहले बैत तो एक ठाटे मारता हुआ समंदर है, हर एक कशकोले गदा लिए हुए खड़ा है, इनकी अता में कमी नहीं होती, जर्फ देख के ये अता कर देते हैं। ये मेरे किसी हाफिजे का कमाल नहीं है, ये इस दर का सदका है। मैं बताना तो ये चाहता हूं मुसलमानों, हम शजरे छुपाते नहीं है। छुपाते नहीं है, हम जिन्हें मानते हैं उनके शजरे हमारे जहनों में भी महफूज हैं और किताबों में भी महफूज हैं। उन्हें तो हमने माना ही नहीं जिनके शजरे आज तक मशकूक है। हमसे मनवाना हो, हमसे मनवाना हो तो शजरे लेके आओ। तैयब शजरा, यही वो शजरा तैयबा है जिसका जिक्र अल्लाह ने कुरान में किया है कि शजरा तैयबा की मिसाल कलमा तैयबा जैसी है। जुमला सुनिए, अब्दुल मुत्तलिब की पेशानी तक ये नूरे वाहिद था। अल्लाह हू अकबर, मैं करूं क्या, वो मूसा है। मेरा चौथा इमाम फरमाता है कि मूसा कोहे दूर पर जिस नूर को देखकर गश खा के गिर पड़े, कसम खुदा की जिसके कब्जे कुदरत में मुझ आबिद की जान है, वो नूर मेरे दादा अली मुर्तजा के नूर की 80 शुआओं में से एक किरण थी। हाय खुदा के लिए, भाई तवज्जो कर लो, आपको सलामत रखे। मुझे आपका मेयार पता है, माशाल्लाह ये मेयार समात और कहां मिलेगा। मेरे दादा अली मुर्तजा के नूर की 80 शुआओं में से एक शुआ थी, एक किरण थी, एक किरण को मूसा जैसा नबी नहीं बर्दाश्त कर सका। अल्लाह जाने ये कैसा खानदान है जो इस पूरे नूर को अपनी पेशानी में लिए हुए है। अल्लाह हू अकबर, अल्लाह हू अकबर। अब्दुल मुत्तलिब की पेशानी तक ये नूर आ गया। अब सुनिए, और यकीनन मैं जानता हूं जुमला जाया ना जाएगा, आप ना बोलेंगे तो कौन बोलेगा। नुक्तारस हजरात बैठे हुए, शुराए कराम है, उलमाए कराम बैठे हुए, हमारे मौलाना जहूर साहब बैठे हुए,
अजीजाने ग्रामी, अब्दुल मुत्तलिब की पेशानी तक नूरे वाहिद, यहां से कुदरत को मकसूद हुआ। अगर महसूस कर लिया तो इसी एक जुमले पर पूरी तकरीर हो जाएगी। यहां से कुदरत को मकसूद हुआ कि इस नूरे वाहिद को दो बराबर हिस्सों में तकसीम किया जाए। आए है याली याली, मैं खुद लुत्फ उठा रहा हूं। दो बराबर हिस्सों में तकसीम किया जाए। इस नूर का एक हिस्सा अब्दुल्लाह की पेशानी में आ गया, एक हिस्सा अबू तालिब की पेशानी में ज़ौफ़शा हो गया। आए है, नहीं नहीं जुमला आगे है, अब महसूस कीजिएगा तो इंशाल्लाह महसूस होंगे। एक हिस्सा अब्दुल्लाह की पेशानी में, एक हिस्सा सरकारे अबू तालिब की पेशानी में। जागना तुराब खानी वालों, जो हिस्सा अब्दुल्लाह की पेशानी में आया था उस पर नबुवत की इंतहा हुई, और जो हिस्सा अबू तालिब की पेशानी में आया था उससे इमामत की इब्तिदा हो गई। मजलिस अली मौला जो हिस्सा अब्दुल्लाह की पेशानी में आया उस पर नबुवत की इंतहा, जो हिस्सा हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की पेशानी में आया उससे इमामत की इब्तिदा। अब देखो इब्राहिम की दुआ, जब अल्लाह ने कहा वज़ब्तला इब्राहिम रब्बहु बिकलमात फातम्महुन्ना काला इन्नी जाइलुका लिन्नासे इमामा। अरे भैया कुरान है मेरा कोई बयान थोड़ी नहीं है, और कुरान के लिए तो ऐसा भी नहीं है कि किसी लाइब्रेरी में जाना पड़ेगा, किसी कुतुबखाने में जाना पड़ेगा, हम हर जगह मौजूद है। उठाओ सूरह बकरा, फैसला करो। अल्लाह ने कहा जब मैंने इब्राहिम का कलेमात के जरिए इम्तहान ले लिया और उन्हें 100% 100% 100% कामयाब पाया, तब हमने उनसे कहा, हमने कहा काला इन्नी जाएलो का लिन्ना से इमामा, हम तुम्हें लोगों का इमाम बनाते हैं, लोगों का इमाम बनाते हैं, लोगों का इमाम बनाते हैं। कुरान पढ़ते हो गौर नहीं करते, इमाम बनाता अल्लाह है लोगों के लिए। लोगों का काम ये नहीं है कि वो अपने लिए इमाम बनाए, लोगों का काम थोड़ी नहीं है कि वो अपने लिए इमाम बनाए, अपने लिए कायद बनाए, अपने लिए रहबर बनाए, हैं, अपने लिए खलीफा बनाए। ये लोगों का काम नहीं है, ये अल्लाह का काम है। उलमा बैठे हुए इतनी जुमला इस्मिया है जिसे दवाम और इस्तमरार हासिल है, कंटिन्यूटी है। लफ्ज इतनी ये बता रहा है कि यह काम पहले भी अल्लाह ने किया, आगे भी अल्लाह ही करेगा। आए है, अब इस आयत और इस दलील की रोशनी में मैं एक जुमला कह रहा हूं। मिंबर के तकद्दस की कसम, हमने अली को मौला नहीं बनाया। भैया सर उठा लेना, मिंबर के तकद्दस की कसम, हमने अली को मौला नहीं बनाया। अज़ा खाने की अजमत की कसम, हमने अली को मौला नहीं बनाया। फर्शे अज़ा के रुतबे की कसम, हमने अली को मौला नहीं बनाया। जिक्र मौला के मर्तबे की कसम, हमने अली को मौला नहीं बनाया। तौरेत की कसम, हमने अली को मौला नहीं बनाया। जुबूर की कसम, हमने अली को मौला नहीं बनाया। इंजील की कसम, हमने अली को मौला नहीं बनाया। कुरान की कसम,
हमने अली को मौला नहीं बनाया, ईमान की कसम हमने अली को मौला नहीं बनाया, अंबिया की कसम हमने अली को मौला नहीं बनाया, मुरसलीन की कसम हमने अली को मौला नहीं बनाया, सिद्दीकीन की कसम हमने अली को मौला नहीं बनाया, शाहिदीन की कसम हमने अली को मौला नहीं बनाया। अली को मौला अल्लाह ने बनाया है, नबी ने बताया है, हमने अपनाया है। दुआ में याद रखो मोहब्बत है, दुआ अली को मौला। मैं क्या करूं, दामन वक्त की वसत इतनी नहीं है, गुरबत मेरे मद्दे नजर अजीजों। हमने अपनाया, नबी भी नहीं बना सकते, उम्मती की हैसियत क्या है, नबी नहीं बना सकते, अल्लाह बनाएगा, अल्लाह बनाएगा। हमने तो अपना है जो सल्लमु तस्लीमा, सोचना नहीं है मानना है, हैं समझ रहे हैं ना अजीजाने गिरामी। तो आले इब्राहिम इस्माइल की नस्ल से नबुवत के लिहाज कहाँ, नबुवत के लिहाज से कहाँ पर रुके, सरकार खातमुन नबीन तक। अब आले इमरान होंगे इसके बाद। अरे मैं क्या कह रहा हूं भैया, इससे ज्यादा मैं पढ़ नहीं सकता। आले इमरान होंगे इसके बाद। ढूंढो तारीख में वो इमरान जिसकी नस्ल इतनी बढ़ गई, इतनी बढ़ गई, इतनी बढ़ी कि कौसर कहलाई। अरे अरे मैंने बड़ा जुमला कहा था, कौसर कहलाई। कौन है वो इमरान कि जिसकी नस्ल आले मोहम्मद भी कहला रही है, आले इमरान भी कहला रही है। ये अबू तालिब के बेटों का कसीदा है, जाके देखिए, उठा के तारीख तबरी उठाइए, अरजहुल मतालिब उठाइए, उजूदुल मतालिब फी अजबात ईमान अबू तालिब। शेख सायम चिश्ती ने, पाकिस्तान के रहने वाले थे, दो जिल्दों में किताब लिखी, अहले सुन्नत के बड़े आलिम दीन थे। जुनाबीउल मुवद्दत में शेख सुलेमान कंदूजी, मुफ्ती आजम कुस्तुनतुनिया, सुन्नीउल हनफी ने लिखा कि सिर्फ एक जात है जिसका तारीख में नाम अब्द मनाफ है, कुरान की जबान में इमरान है, और लकब उसका अबू तालिब है। आए लकब उसका अबू तालिब है। जब अबू तालिब की औलाद का कसीदा कुरान पढ़ रहा है तो अबू तालिब की अजमत को कोई क्या समझेगा, अबू तालिब के मर्तबे को कोई क्या समझेगा। मैं क्या करूं, कुरान की आयत आ गई मेरे सामने, हुजूर को अपने मकासद और मतालिब के तर्जुमान अपने हबीब को मुखातिब करके अल्लाह कह रहा है कुरान में, वल्लज़ीना आवो व नसर उलाएका मुमिनूना हक्का। अगर आपने तर्जुमा महसूस कर लिया तो मुझे तफसील में जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। वल्लज़ीना आवो व नसर उलाएका मुमिनूना हक्का। मेरे हबीब, जिसने आपको पनाह दी और आपकी नुसरत की, उलाएका मुमिनूना हक्का, हकीकत में वही मोमिन है। अरे सर उठाओ भाई, हकीकत में वही मोमिन है। मैं कुरान की मानूं या मुसलमान की मानूं, हैं अल्लाह की मानूं या मुल्ला की मानूं, किसकी मानूं? अल्लाह कह रहा है कुरान में कि हकीकत में वही मोमिन है जिसने हुजूर को पनाह दे दी। अरे भाई कुरान की आयत है ना जीशान साहब, कि हकीकत में वही मोमिन है जिसने सरकारे दो आलम को पनाह दे दी। जरा ढूंढो तो तारीख में, जरा देखो तो कुरान में, वो कौन था जिसने मोहम्मद को पनाह दे दी, वो था कौन? झूम झूम के कुरान पढ़ा जाता है, हिल हिल के पढ़ा जाता है। अजी बिल्कुल पढ़िए, पढ़ने से इनकार थोड़ी नहीं, कुरान की तिलावत सवाब है। ये तो ऐसी किताब है जिसका पढ़ना भी इबादत, जिसका देखना भी इबादत, जिसका सुनना भी इबादत, मगर खाली यही क्यों है? अरे समझना भी तो इबादत है। मैं क्या कह रहा हूँ भाई,
समझना भी तो इबादत है ना, समझो भी तो। कुरान तो खुद तकाजा कर रहा है, जहां उसने गहरी बात की, मैं तो साइंस साइड का स्टूडेंट हूं, जहां मोमेंट की बात की, जहां इनर्शिया की बात की, जहां कुरान ने कोई गहरी बात की, वहां एक जुमला लगा हुआ अफला याकलून, अपनी अकलें क्यों नहीं दौड़ाते, अफला या तदब्बरून अल-कुरान, कुरान पर तदब्बर क्यों नहीं करते, अफला या तफक्करून, कुरान पर गौर व फिक्र क्यों नहीं करते। भाई रमज़ान के महीने में पूरे कुरान की तिलावत करके कुरान को तमाम करना, इसका सवाब अलग है, और एक पारा समझ के पढ़ लेना, है मैं क्या कह रहा हूँ, इसका सवाब अलग है, उसका मुकाबला नहीं हो सकता। आपको वहां तलावत का सवाब मिलेगा, मगर ये जो आप समझ रहे हैं, ये कुरान के हुक्म पर अमल कर रहे हैं, जो कुरान आपसे तकाजा कर रहा है। तो आप ढूंढिए ना कि वो है कौन जिसने मोहम्मद को बना दे दी। उठाइए 30वां पारा सूरह वज़्ज़ुहा, अल्लाह करा वज़्ज़ुहा वल्लैल इज़ा सजा, चौथीवी दोपहर की कसम, रात की तारीकी की कसम, मेरे हबीब हमने तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ा। अरे क्या लुत्फ है भाई, मेरे हबीब अल्लाह तो जिस्मों जिस्मानियात से पाक और मुनज्जा है, वो तो हाथ और पैर और मुंह और जबान और हयूला और पोर्ट्रेट रखता नहीं, तो भी ये कौन था कि जो मोहम्मद के साथ साये की तरह था, और अल्लाह कह रहा हमने नहीं छोड़ा आपको अकेला, हमने नहीं छोड़ा। सारे एहसानात गिनाते गिनाते अल्लाह कहता अलम यजिद का यतीमन फावा, तो क्या जब हमने आपको यतीम देखा तो हमने आपको पनाह नहीं दे दी, हमने आपको पनाह नहीं दे, अरे जागो भाई, हमने आपको पनाह नहीं दे दी, हमने आपको पनाह नहीं दे दी। मैं अपनी किसी किताब का और अपनी किसी तफसीर का हवाला नहीं दूंगा, मुसलमानों के इमामुल मुफस्सरीन फखरुद्दीन राजी अपनी तफसीर कबीर में इस बात पर राजी हैं, और उन्होंने भी इस आयत के आगे ब्रैकेट में लिखा, ब्रैकेट में लिखा अलम यजिद का यतीमन फावा इला हिजरे अबू तालिब। अल्लाह कहना ये चाहता है कि मोहम्मद उस वक्त को याद करो जब हमने तुम्हें अबू तालिब की गोद में पना दी, अबू तालिब की गोद में पना दी, गोद अबू तालिब की, अल्लाह कह रहा हमने दी पना गोद अबू तालिब की, आगोश अबू तालिब की, अल्लाह कह रहा हमने पना दी, हमने पना दी। अजीब रिश्ता है अल्लाह में और अबू तालिब में, है काम ये करते हैं, नाम उसका हो रहा है, काम तो इनका है ना, इन्होंने पना दी, अल्लाह कह रहा हमने पना दी, हमने पना दी। आपने कहा कलमा नहीं पढ़ा था, जुमला सुनिएगा, पूरे कुरान में अलहम के अलिफ से लेकर वन्नास के सीन तक समर हैदर को एक आयत दिखाओ जिसमें अल्लाह ने किसी काफिर के अमल को अपना अमल कहा हो। मैं क्या कह रहा हूं भाई, एक आयत दिखाओ, मैं मजहब बदल लूंगा, मजहब बदल लूंगा। मौला सलामत रखे आप, पनाह अबू तालिब की। अच्छा अब तफसीली वाकया है, कभी फिर मौका मिला तो आपकी समात के हदिया करूँगा। आखिरी वक्त है सरकार अब्दुल मुत्तलिब का, 94 बरस की उम्र है, 94 ईयर्स, और पोता यानी सरकार रसालत माप सरकार अब्दुल मुत्तलिब के पहलू में है। अपने तमाम बेटों को सरकार अब्दुल मुत्तलिब ने बुलाया, और उसके बाद सरकार अब्दुल मुत्तलिब अपने तमाम बेटों को देखने के बाद हमजा को, तालिब हमजा को, अकील को, सारे बेटों को जब बुला लिया गया, ज़ुबैर हैं, हारिस हैं, अब्बास हैं, सब मौजूद हैं, सबको देखकर एक तायराना निगाह डाली और कहा देखो मेरा आखिरी वक्त है, मैं इस दुनिया से अनकरीब चला जाऊँगा। अब मुझे नहीं पता इल्म गैब और किसे कहते हैं भाई, किस चीज़ का नाम इल्म गैब है, मुसलमानों की बहुत ही कदीम तारीख की किताब है सीरत इब्न हश्याम, उसमें यह मौजूद है पूरा तफसीली वाकया कि सरकार अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं देखो मेरा आखिरी वक्त करीब है, और मैं ये चाहता हूँ कि अल्लाह की इस कीमती तरीन अमानत को, भैया कुछ तो लखनऊ सवार रहेगा, अल्लाह की इस कीमती तरीन अमानत को तुम में से किसी अमीन के सुपुर्द करके चला जाऊंगा।
सारे बेटे उठे और एक एक ने बढ़ बढ़ के पेशकश की। सरकार अब्दुल मुत्तलिब कोई ना कोई जवाब देते रहे, साइकोलॉजी स्टडी कर रहे थे, और इससे बड़ा नब्बाज फितरत नजर नहीं आता तारीख में कि सरकार अब्दुल मुत्तलिब कहते जब हजरत जुबैर आगे बढ़े, कब बाबा मुनासिब समझे तो मेरे भाई की निशानी को मेरे हवाले कर दें, कब बेटा कर सकता हूँ, तुम्हारे पास दौलत भी है, तुम इसका ख्याल रख सकते हो, मगर असल में मसला ये है बेटे जुबैर कि तुम लावलद हो। जो खुद लावलद हो, जिसके खुद कोई औलाद ना हो, वो दूसरे की औलाद के दर्द को हकीकत से नहीं समझ सकता। कभी कभी इस नहज से भी गुफ्तगू सुना करें, समझ रहे हैं? दूसरे की औलाद के दर्द को साइंस सर धुन रही है सरकार अब्दुल मुत्तलिब के इस जुमले पे। क्या साइकोलॉजी स्टडी की है सरकार अब्दुल मुत्तलिब ने? क्या जिसके खुद कोई औलाद ना हो वो दूसरे की औलाद के दर्द को हकीकत से नहीं समझ सकता? हजरत जुबैर समझ गए, इताअत गुजार थे, खामोश हो गए। हजरत अब्बास आगे बढ़े, उनसे कहा कि तुम कसीरुल अयाल हो, अपनी ही औलाद में उलझे रहोगे, मेरे बेटे को इतना वक्त नहीं दे पाओगे जितना एक बाप को देना चाहिए था। गर्ज़ कि हर बेटा उठता रहा और सरकार अब्दुल मुत्तलिब उसे जवाब देते रहे। आखिर में वो उठा जो हुस्न की जबान में बेज़तुल बलद था। अरे खुदा के लिए भाई मेरे जुमलों को महसूस करो, हुस्न की जबान में बेज़तुल बलद था, रियासत की जबान में रईस अरब था, नसब की जबान में आली नसब था, कुरान की जबान में इमरान था, आए है कुरान की जबान में इमरान था, शुजात की जबान में अशजाउल अरब था, हर लिहाज से गालिब था, कुन्नियत में अबू तालिब था। आए है आगे बढ़े, आगे बढ़े, मंजर ना खींच दूं तो फिर खिताबत कैसी है? जितना सुनने का है उतना ही देखने का है। देखे आखिरी आदमी तक मुझे। आखिर में जब सरकार अब्दुल मुत्तलिब अबू तालिब ने पेशकश की तो अब तक तो हर बेटे को क़िबला ज़हूर साहब, सरकार अब्दुल मुत्तलिब खुद जवाब दे रहे थे, मगर जब बात हजरत अबू तालिब ने की तो अब अब्दुल मुत्तलिब ने अबू तालिब को कोई जवाब नहीं दिया। अरे भाई महसूस कीजिए जो मैं कहने जा रहा हूं, अबू तालिब को कोई जवाब नहीं दिया, मुखातिब हो गए रसूल खुदा की तरफ। आए है यानी खुद तो चाहते ही हैं मगर नबूवत की राय जानना चाहते हैं। मेरे बेटे आपका क्या ख्याल है, आपका क्या ख्याल है? तारीख कहती है 8 साल की उम्र थी सरकारे रसालत माप की, दादा के पहलू से उठे, उठने के बाद ना इधर देखा ना उधर देखा, आए है अल्लाह अकबर, सीधे उस तरफ चले जहां चचा गुठनियों को जमीन पर टेक कर अपनी बाहें फैलाकर आए है अपने भतीजे का इंतजार कर रहा था। अब्दुल्ला का नूर नजर, आमिना का लखते जिगर, अब्दुल मुत्तलिब का पोता, अल्लाह की रसालतों का अमीन, एक मर्तबा सीधे अबू तालिब की तरफ बढ़ा। अबू तालिब पहले ही से बाहें फैला के इंतजार कर रहे थे, भतीजा चचा की आगोश से चचा के सीने से लिपट गया। अबू तालिब ने अपनी फैली हुई बाहों को समेट लिया, समेट लिया, एक दायरा बनाया, एक हिसार बनाया। अबू तालिब की फैली हुई बाहों के हिसार में आलमीन की रहमत समा गई। अरे भैया क्या सुन लिया तुमने? जहां जहां मजमाए दोनों बाहों के हिसार में कौन समाया? आलमीन की रहमत, आलमीन की रहमत समा गई। जुमला कहूं, मैंने क्या आयत पढ़ी थी, इन्नल्लाह अस्तफा आदमा व नूहन व आला इब्राहिमा, अल्लाह ने आदम को चुना, अल्लाह ने नूह को चुना, अल्लाह ने इब्राहिम की औलाद को चुना। जुमला सुनना, जिसको अल्लाह अपनी रसालत के लिए चुने उसे मोहम्मद मुस्तफा कहते हैं, और जिसे मोहम्मद अपनी कफालत के लिए चुने उसे अबू तालिब। नहीं, इससे बड़ा जुमला अब आने वाला है जो शायद
किसी वजह से अब तक खामोश रह गए, उसके लिए ये जुमला सुनिए। अबू तालिब ने अपने सीने से भतीजे को लगाया, बाहों को समेटा, अबू तालिब की दोनों बाहों के हिसार में आलमीन की रहमत आ गई। वमा अरसलना का इल्ला रहमतुल्लिल आलमीन, आलमीन की रहमत आ गई। अच्छा ये कौन है जो अबू तालिब की दोनों बाहों के हिसार में आया है? ये अल्लाह की इतनी बड़ी हुज्जत है। जनाब लिबास का ताल्लुक जिस्म से आर्जी तौर पर होता है, टेम्प्रेरी, परमानेंट नहीं। यानी क्या मतलब? ये शेरवानी जब तक मेरे जिस्म पर रहेगी, जब तक मैं मजलिस पढ़ूंगा, मजलिस पढ़ के अपने रिहाइश गाह पे गया, उतार के टांग दूंगा। यानी लिबास का ताल्लुक आर्जी तौर पर होता है, परमानेंट तौर पर नहीं होता, दायमी तौर पर नहीं होता। मगर ये अल्लाह की इतनी बड़ी हुज्जत है कि अगर कुछ घंटों के लिए अपनी दोष पर काली या सब्ज रिदा डाल ले तो अल्लाह की निगाह उस पर भी पड़ जाती है। अरे आपने महसूस ही नहीं किया, दायमी तौर पर इस नबी से जो लिबास आर्जी तौर पर मुंसलिक हो जाए, मुतमस्सिक हो जाए, वाबस्ता हो जाए, आर्जी तौर पर टेम्परली अल्लाह की निगाह उस पर पड़ जाती है। ये अल्लाह का इतना बड़ा हबीब है। और फिर अल्लाह अपने हबीब को क्या कह के मुखातिब करता है? या अय्युहल मुजम्मिल, ए मेरी चादर ओढ़ने वाले हबीब, आए है, यानी चादर तक का जिक्र कर देता है। अबू तालिब ने तो जिंदगी भर के लिए मोहम्मद को अपनी आगोश में ले लिया। अरे क्या सुन रहे हैं? जिंदगी भर के लिए मोहम्मद को अपनी आगोश में लिया। तो जब लिया तो अब अल्लाह की कितनी नजर अबू तालिब पर होगी? मैं क्या कह रहा हूं, अल्लाह की कितनी नजर अबू तालिब पर होगी? ऐसी ही नजर होगी कि गोद अबू तालिब की होगी, अल्लाह कहेगा पना मैंने दी। कलाम अबू तालिब के होंगे, अल्लाह कहेगा मेरा कुरान है। मेरे पास वक्त नहीं है, वरना मैं बताता आपको कि कुरान के नाजिल होने के पहले 25 साल पहले जो कुछ अबू तालिब ने कह दिया, सिर्फ एक अलहम की बात नहीं है, जो कुछ कह दिया, एक दो नमूने दिखाऊंगा आपको, जो कुछ कह दिया वो कुरान के सूरों में, कुरान की आयतों में। मेरी तो समझ में नहीं आता कि ये अबू तालिब है क्या। दीवाने अबू तालिब आज भी सऊदी अरब से छपता है, आज भी सऊदी अरब से दीवाने अबू तालिब छपता है। उसमें देखिए वो अशार जो अबू तालिब ने कुरान के नाजिल होने के 25-30 बरस पहले कहे, एक एक जुमला, एक एक लफ्ज आज तक कुरान में महफूज है, कुरान में महफूज है। बड़े हवाले हैं इसके, रात गुजर जाएगी अगर मैं हवाला देने पे आया। बहरहाल जुमला सुन लीजिए, जब अबू तालिब ने अपनी आगोश रहमत में कायनात की रहमत को ले लिया तो अल्लाह तो ये मंजर देख रहा था ना। अल्लाह ने कहा हल जजाउल एहसान, भैया आखिरी आदमी तक, जहां जहां तक मेरी आवाज जा रही है, जिसको मौला अली से अपनी मुरादों के रजिस्टर पर दस्तखत करवाने हैं वो बोलेगा जरूर, सुनिएगा। जब अबू तालिब ने अपनी आगोश रहमत में, अपनी मुहाफिजत की आगोश में आलमीन की रहमत को ले लिया तो अल्लाह ने कहा हल जजाउल एहसान इल्ला एहसान। अबू तालिब तेरा ये एहसान मुझ पर रहा, मुझ पर रहा, तूने आज मेरे नबी की कफालत के लिए अपना घर दिया है, मैं कल तेरे बेटे की विलादत के लिए अपना घर दे। हो गई मजलिस, ये अबू तालिब का एहसान था जो अली काबे में आए। अली के लिए शरफ है कि अली काबे में आएंगे, ये अली के लिए, हमारे काबे के लिए शरफ है कि अली काबे में आए, क्योंकि काबा किबला बना
अली की वजह से, अली की वजह। हमारे अइम्मा आस्थानों के मोहताज नहीं होते, क्या कह रहा हूं भैया, आस्थानों के मौला अली के अलावा और कौन हमारा इमाम खाने काबा में आया? तो क्या आजमत घट गई, मर्तबे में फर्क आ गया, रुतबे में फर्क आ गया? हम सब मोहम्मद है, सब के सब अली है, सब मोहम्मद है, मर्तबा तो नहीं घटाना। अरे ये इंसानों का क्या, कदम रखते हैं जमीनों का मुकद्दर बदल देते हैं। अरे सर उठाए, जमीनों का मुकद्दर बदलते हैं। मक्के में कदम रखे, मक्का मुअज्जमा हो जाए, आए है मदीने आ जाए, मदीना मुनव्वरा हो जाए। आइए जरा देखते चलें, शरीफ तो बहुत से हैं, किशोचा शरीफ, देवा शरीफ, मलियर शरीफ, अजमेर शरीफ, बगदाद शरीफ, शरीफ तो बहुत से हैं ना, बहुत से शरीफ। शरीफ का इसमें तफजील सुपरलेटिव डिग्री है अशरफ। शरीफ बहुत होंगे, अशरफ सिर्फ एक होगा, सिर्फ एक होगा। ये नजफ जाए, नजफ है अशरफ। अरे करबला है वो अर्शे मुअल्ला, ये करबला है वो अर्शे मुअल्ला, ये करबला है मुअल्ला। जमीन पर फर्श पर मुअल्ला देखना, करबला वर्ष मुअल्ला, ये करबला है मुअल्ला। तो ये है वो खानदान। भाई नायाब भाई ने कहा था मेरे एक शेर का तबसरा जरूर कीजिए, उस पर तबसरा जरूर कीजिएगा। क्या? इस्लाम बस अली की विलायत का नाम है, हैं? यही है ना, सरकार अबू तालिब कुरान के नाजिल होने के 20 साल पहले जमाने जाहिलियत में अरब के बद्दुओं से कह रहे हैं, लकद अल्लमतु बेअन्न दीन मोहम्मद मिन खैर अदियानिल बरियता दीना। मैं जानता हूं कि मेरे भतीजे मोहम्मद का दीन तमाम अदियान से अफजल है। अरे सर उठाए भाई, इससे ज्यादा मैं क्या पढ़ूं? अबू तालिब कुरान के नाजिल होने के पहले कह रहे हैं, मैं जानता हूं मैं मोहम्मद का दीन तमाम अदियान से अफजल। अल्लाह ने कहा अबू तालिब तेरा ये तरीका मुझे पसंद आया, मैं भी कुरान में कहूंगा इन्नत दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। आए है या अली, या अली, इन्नत दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। और जिस सूरे में इस आयत को रखेंगे वो सूरा भी सूरा आले इमरान होगा। आए है भैया, अगर बात में दम हो तो जरूरत नहीं है कि चीखा भी जाए और चिल्लाया भी जाए, हैं? जिस सूरे में इस आयत को रखवाएंगे वो सूरा भी सूरा आले इमरान होगा। इन्नत दीना इंदल्लाहिल इस्लाम अबू तालिब के कलाम की तर्जुमानी है ये आयत। अरे मैं क्या कह रहा हूं, तर्जुमानी कर रही है ये आयत, इन्नत दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। मगर एहसान का बदला देना है। अल्लाह ने कहा अबू तालिब तेरा ये एहसान मुझ पर रहा, तूने मोहम्मद के दीन को सबसे अफजल दीन कहा, मैं भी कसम खाता हूं तेरी कि अब इस दीन को तेरे बेटे की विलायत पे मुकम्मल करूंगा। मैं भी कसम खाता हूं तेरी कसम, इस दिन को उस वक्त तक मुकम्मल नहीं करूंगा, राजी नहीं होऊंगा इस दिन से जब तक कि तेरे बेटे की विलायत का ऐलान नहीं होगा। जैसे ही विलायत का ऐलान हुआ आयत आ गई, अल यौम
अकमल तो लकुम दीन हो। आज के दिन हमने दीन मुकम्मल कर दिया। ला इलाहा इल्लल्लाह था मगर दीन मुकम्मल नहीं हुआ। अरे क्या सुन रहे हैं आप, मोहम्मद रसूलल्लाह था मगर दीन मुकम्मल नहीं हुआ। मुकम्मल जब हुआ, जब अली अन वलीउल्लाह आ गया। नहीं बस सुनिए आखिरी बात और एक दो जुमले, रब्ते मसाए मजलिस तमाम हो जाएगी। मौला आपकी समातों को हर किस्म की नजरे बस से महफूज रखे। अजीजों, एक अंगूठी थी जो सरकारे अबू तालिब पहनते थे। किताब का नाम अल कतरा मिन बिहार मनाकबे आले अतहार, लिखी हुई आयतुल्ला अहमद मुस्तंबित की, नासरुल मिल्लत अल्लाह मकामहू के बाद नजफ़े अशरफ में आयतुल्ला अहमद मुस्तंबित को खातिमुल मुश्तहिदीन का लकब दिया गया था। ये जोहला ने नहीं दिया है, ओलामा ने दिया, समझ रहे हैं, ओलामा ने उनको खातिमुल मुश्तहिदीन का लकब दिया। मारफत की अजीम तरीन मंजिल पर फायस थे। चार जिल्दें लिख दी और नाम रखा उसका अल कतरा, यानी आले मोहम्मद के फजाइल के समंदर में से एक कतरा। जरा देखें मारफत का आलम कि आले मोहम्मद के फजाइल के समंदर से एक कतरा। वो लिखते हैं कि अभी रसूल खुदा ने बज़ाहिर रसालत का ऐलान नहीं किया, मगर जो अंगूठी सरकारे अबू तालिब ज़ेब अंगुश्त करते थे, उस अंगूठी के नगीने पर वही लिखा हुआ था जो हर मोमिन के दिल पर नक्श है। क्या लिखा हुआ था? रजी तो बिल्लाह रब्बन वब मोहम्मद नबीयन वब अलीयन वलीयन। मैं अल्लाह के रब होने पर राजी, मोहम्मद के नबी होने पर राजी। भैया सर उठाओ, है अली के वली होने पर राजी। पता चला जो मोमिन का कलमा है वो अबू तालिब की अंगूठी का नगीना है। आए है। वो अबू तालिब की अंगूठी का नगीना, जिन्होंने महसूस किया मुझे दाद दी उन्हें मेरी तरफ से दाद, वो अबू तालिब की अंगूठी का नगीना है। एक रोज ऐसा हुआ कि सरकारे अबू तालिब ने सरकारे रसालत माँ को बुलाया, कबेटे धरा, सरकारे रसालत माँ बाग अब अनकरीब ऐलान रसालत होने वाला, का बेटे ज़रा अपनी अंगूठी तो देना। सरकारे रसालत माँ ने अपनी अंगूठी उतार के दी। सरकारे अबू तालिब ने वो अंगूठी ली, लेने के बाद उसके नगीने को देखा, का बेटा अली इधर आओ, मैंने पढ़ दिया आपने सुन लिया, कुछ हुआ नहीं आपको। कायनात जिसकी इतात करे, कायनात जिनकी इतात करे उन्हें मोहम्मद और अली कहते हैं, और मोहम्मद और अली जिनकी इताअत करें वो है अबू तालिब। का बेटे अली इधर आओ, मौला कायनात आ गया। जी बाबा, बेटा जाओ, रईस अरब हैं, काजी काजी कुज़ात हैं, काजी हैं, चीफ जस्टिस हैं, मसनद हरम में बैठते हैं, हरम के नज़दीक हतीम के करीब इनका दरबार लगता है। किसी में हिम्मत नहीं, कौन बोलेगा अबू तालिब के आगे, किस में हिम्मत है? का बेटे अभी कलमा आया नहीं है, मुसलमान तो बाद में पढ़ेगा, क्या है अबू तालिब में दिखा रहा हूँ। का मेरे बेटे इधर आओ। जी बाबा, ये अंगूठी लेके जाओ सोनार के पास और उससे इस पर कंधा करवाओ, नक्श करवाओ। क्या बाबा? मोहम्मद रसूलल्लाह, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला ने, मोहम्मद रसूलल्लाह। गए सर सरकारे अमीरुल मोमिनीन और जाने के बाद अंगूठी दी। अब जाहिर है कि अबू तालिब मौजूद है तो किसमें हिम्मत है, लिखने वाले ने लिखा भी, नक्श हो गया नगीने पे मोहम्मद रसूलल्लाह। लेकर मौलाए कायनात आए तो रसूल खुदा कहीं गए। जिसके दिल में अली की विलायत का बसेरा है और जिसने अपनी माँ के शीर से मोहब्बत अली की तासीर ली है, वो खामोश नहीं बैठेगा जो मैं कहने जा रहा हूँ। सुनिएगा, मेरी खिताबत नहीं है, बस पूरे जुमले हैं किताब के। बहुत तवज्जो। आए मौलाए कायनात, रसूल खुदा कहीं गए हुए थे, सरकारे अबू तालिब ने देखा, खुश हुए, मुस्कुराए, अपने सिरहाने अंगूठी रखी, कुछ देर आराम करने लगे। अभी मेरा भतीजा आएगा तो मैं उसे इनाम के तौर पर, तोहफे के तौर पर
ये अंगूठी दूंगा। थोड़ी देर गुजरी थी कि मुहाफिजत के ऐवाने समाअत में, आए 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 आए, मुहाफिजत के ऐवाने समाअत में रसालत के कदमों की चाप सुनाई दी। रसालत की खुशबू से अपनी आंखों को खुला रखने वाला अबू तालिब एक मर्तबा बेदार हुआ, अंगूठी उठाई, जल्दी से अपने भतीजे को देंगे, मगर अंगूठी उठा के अब जो नगीने पे नजर पड़ी, मैंने कहा जिसके दिल में अली रहता है खामोश रह नहीं सकता, अब जो अंगूठी पे नजर पड़ी तो उसी अंगूठी के नगीने पर नीचे लिखा हुआ था अली अन वलीउल्लाह। नायाब भाई आपका शेर, आपका शेर, उसी अंगूठी के नगीने पे नीचे लिखा हुआ था अली अन वलीउल्लाह। ईमान तो था अबू तालिब का, मगर अबू तालिब ने यही सोचा ये तो मैंने लिखवाया नहीं था, ये कहां से लिख के आया, मेरे बेटे अली ने दिया तब भी ये नहीं लिखा हुआ था। अभी अबू तालिब जागना जागना, अबू तालिब ये सोच ही रहे थे कि आवाज आई हतफा हातिफुन मिन सिलाहिल जिबाल, दीवार के पीछे से आवाज आई, अबू तालिब सोचो मत, कतबता मारता व कतबना मारदना, अबू तालिब जो तुम चाहते थे वो तुमने लिख दिया, जो मैं चाहता था। अबू तालिब जो तुम चाहते थे वो तुमने लिख दिया, जो मैं चाहता था वो मैंने लिख दिया। पता चला ये अल्लाह की तरफ से अली अन वलीउल्लाह है, इसीलिए अल्लाह ने कहा वरज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, आज के दिन हम आपके दीन से राजी हुए, राजी हुए। बस समेट दिया मैंने उन्वान इस खानदान में, सब अली। साले सवाब हो जाए खतीबुल ईमान शेर हिंदुस्तान अल्लामा मुजफ्फर हुसैन ताहिर जरवली अल्लाह मुकामहू इस मंजिल पर बड़ी अजीब व गरीब बात कहा करते थे। उन्होंने कहा सरकार रसालत माब ने इरशाद फरमाया कि अव्वल ना मोहम्मद व औसत ना मोहम्मद व आखर ना मोहम्मद व कुल्लो ना मोहम्मद, हमारा अव्वल भी मोहम्मद, हमारा औसत भी मोहम्मद, हमारा आखिर भी मोहम्मद, हम कुल का कुल मोहम्मद। ए सरकारे दो आलम, ये भी तो आपकी हदीस है, अलावा अली उन मिन नूरिन वाहिद, मैं और अली एक नूर से, तो आपने ये क्यों ना कहा हमारा अव्वल भी अली, हमारा औसत भी अली, हमारा आखिर भी अली। सरकार खतीबुल ईमान फरमाया करते थे कि अजब नहीं रसूल खुदा जवाब दे मिंबर पर बैठ कर, ना नादानी की सोचा करो और ना नादानी की बोला करो। अरे जब दुनिया एक अली को बर्दाश्त ना कर सके, तो 12 अली को क्या बर्दाश्त करेगी? जब दुनिया के हलक से एक अली ना उतर सका, जब दुनिया के हलक से एक अली ना उतर सके, तो 12 अली को क्या बर्दाश्त करें? इस खानदान में सब मोहम्मद, सब अली। और जब अली आता है तो काबा इस्तकबाल के लिए तैयार होता है, चाहे पहला अली हो चाहे चौथा अली हो। अरे अरे मैं क्या कह रहा हूं, शोराए कराम बैठे हुए, मौला इनकी तौफीकात में इजाफा करे। आले मोहम्मद के सिलसिले में एक बात कही जाए वहां एक बात मिलेगी। हिशाम बैठा हुआ है, बादशाह वक्त है,
हाकिम बना हुआ, मगर इतना मजमा है कि हजरत अस्वद को बोसा देने का मौका नहीं मिल रहा। बादशाहत और होती है, इमामत और होती है, है? ये बैठा हुआ है मगर जिसकी कायनात पर हुकूमत है। कुछ देर न गुजरी थी कि देखा अली का पोता अपनी मासूम शुआओं के साथ आए है। नहीं जुमला कहूं, काबे के उफक पर आफताब इमामत अपनी मासूम शुआओं के साथ तुलू हुआ। जमीन काबा अर्श बन चुकी है, मेरा मौला आया, जमाने का इमाम है उस वक्त, मेरा मौला आया। अब वही मजमा कि जिसमें हिशाम को जगह नहीं मिल रही थी, ऐसा मजमा काई की तरह से छटा कि जैसे मूसा को दरियाए नील में रास्ता मिला था। आए हाय अल्लाह अकबर, जैसे अली के लिए काबे की दीवार में दर हुआ था। आधा मजमा इधर आधा मजमा उधर, कोई साथ में और नहीं है कि जो कहे हटो बचो इधर हो उधर हो। मेरा मौला अपनी इमामत की शान से हजरे अस्वद की तरफ बढ़ रहा है। तारीख कहती है कि ऐसा लग रहा था कि ज़ैनुल आबदीन हजरे अस्वद को बोसा नहीं दे रहे थे, हजरे अस्वद ज़ैनुल आबदीन को बोसा देने के लिए बेकरार था, हाथों का बोसा लेने के लिए बेकरार था। एक मर्तबा एक सिपाही ने, एक दरबारी ने हिशाम से पूछा, मन हाजल फता, ये नौजवान कौन है, तुझे तो जगह मिलती नहीं, ये तो ऐसे जा रहा जसम मजमा इसे खुद ब खुद रास्ता दे रहा है, ऐसा लगता है एक तरफ जिब्रील है एक तरफ मिकाइल है, ये है कौन? वो जानता था मगर जहालत के सबब और नफाक के सबब। उस मलून ने कहा मारफ, मैंने नहीं जानता, मुझे नहीं पता ये कौन है। दरबारी शायर थे फरजदक, मगर शायर होता कैसा है, शायर होता कैसा है? दरबारी शायर थे मगर मवद्दत की शहरत फड़की। एक मर्दा का खामोश, तुझे क्या मालूम, मैं बताता हूं ये कौन है, आए है, मैं बताता हूं ये कौन है। अब यहां पर कुछ लोग गलत फहमी का शिकार हो जाते हैं, अपनों में भी हो जाते हैं, वो ये कहते हैं देखिए मतले के लिए ये शायरी महसूस करता है इस बात को, क्योंकि कुछ बहुत शायरी से मैं भी शौक रखता हूं। हमारे नायब भाई बकायदा शायर है माशाल्लाह, और हजरात यहां बैठे हैं, मतला कहने में जरा वक्त लगता है, टाइम दरकार होता है। तो कहा फिलबदी इर्तजालन ऑन द स्पॉट, फरजदख ने पूरा कसीदा कहा था, लिहाजा इस कसीदे में मतला नहीं। मैंने भी जब कभी ये सुना तो मैं भी परेशान हो गया, फरजदख जैसे शायर के लिए और मतला कहना, पे फरजदख की बात छोड़िए, जबान किसके लिए खोल रहा है? अरे मैं क्या कह रहा हूं, जबान किसके लिए खोल रहा है? मैंने किताब की वरक गर्दानी करना शुरू कर दी। शरह सबे मौलकात में मोहम्मद इब्ने यूसुफ़ ज़िंदरानी ने लिखा कि फरजदक को मतला ना कहे, उसने पूछा था कौन है ये, हिशाम ने कहा मुझे नहीं पता, कहा चुप तुझे क्या मालूम, मैं बताता हूं, या साइली आयना हलन जूदे वल करम इंदा बयान एजा तल्ला बेहिल कदम। आए हाय अल्लाह अकबर, करम कदम हो गया मतला, करम कदम, एक पूछने वाले सन, इनके जूदो सखा और करम के बारे में क्या बात हो, सिर्फ इनके कदमों के बारे में सुन ले कि इनके कदम क्या है, कदम क्या है, इन द बयान एजा तल्ला बेहिल कदम, कदम कैसे इनके, हाजल लजी तोरफिल पतहा वताहू वल बैत यौरफहू वल हिले वल हरम, ये वो है जिसके कदमों की चाप को काबे की जमीन महसूस कर लेती है, ये वो है जिसे हिलो हरम पहचानते हैं, ये वो है जिसे मक्का और मना पहचानते हैं, ये वो है
जिसे जमजम और सफा पहचानते हैं, ये वो है जिसे अंबिया और मुरसलीन पहचानते हैं, और जो इसको पहचानते हैं उन्हीं की पहचान बरकरार रहती है। आए है आए है, अल्लाह हु अकबर अल्लाह हु अकबर। बस करबला के मैदान में जितने हैं उसमें हर सन का अबू तालिब और सबके सब अबू तालिब की औलादें, मैं इस बात को जरूर कहता हूं और इसको अपना फरीजा समझता हूं खास तौर से इस मौजू के तहत। 18 बनी हाशिम मुझे इनकार नहीं है, मगर बनी हाशिम एक वसी दायरा है। हाशिम की औलादों में अभी मैंने पूरा शजरा आपको गिनाया, हाशिम की औलादों में कौन कौन है, सरकार अब्दुल मुत्तलिब की औलादों में कौन कौन है, हजरत अब्बास भी हैं, हजरत जुबैर भी हैं, हजरत हमजा भी हैं, हजरत हारिस भी हैं, ये सब हैं। तो सब बनी हाशिम करबला में आए थे। 18 बनी हाशिम, गौर से देखो, बनी हाशिम बाद में नजर आएंगे, बनी अबू तालिब पहले नजर आएंगे। आपकी आंखें नम हो गई हैं, मगर जुमला सुन लीजिएगा, बनी हाशिम बाद में नजर आएंगे, बनी अबू तालिब पहले नजर आएंगे। चलिए कूफे से, चलिए कूफे से, हजरत मुस्लिम इब्ने अकील इब्ने अबू तालिब, हजरत औन इब्ने मुस्लिम इब्ने अकील इब्ने अबू तालिब, हजरत इब्राहिम इब्ने मुस्लिम इब्ने अकील इब्ने अबू तालिब। आ जाइए करबला, हजरत औन इब्ने अब्दुल्लाह इब्ने जाफर इब्ने अबू तालिब, हजरत मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह इब्ने जाफर इब्ने अबू तालिब, हजरत अहमद इब्ने हसन इब्ने अली इब्ने अबू तालिब, हजरत इमरान इब्ने अली इब्ने अबू तालिब, हजरत औन इब्ने अली इब्ने अबू तालिब, हजरत जाफर इब्ने अली इब्ने अबू तालिब, हजरत सरकार बाबुल हवाइज इब्ने अली इब्ने अबू तालिब, हजरत कासिम इब्ने हसन इब्ने अली इब्ने अबू तालिब, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने हसन इब्ने अली इब्ने अबू तालिब, हजरत अली अकबर इब्ने हुसैन इब्ने अली इब्ने अबू तालिब, हजरत अली असगर इब्ने हुसैन इब्ने अली इब्ने अबू तालिब, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने हुसैन इब्ने अली इब्ने अबू तालिब, हजरत इमाम हुसैन इब्ने अली इब्ने अबू तालिब। देखो और से, ये 18 बनी हाशिम से पहले बनी अबू तालिब नजर आएंगे। कोई अबू तालिब का पोता है, कोई अबू तालिब का पर पोता है। आज मेडिकल साइंस ने बहुत तरक्की कर ली है, हर एक का ब्लड ग्रुप मुख्तलिफ होता है, किसी का कोई ग्रुप है, किसी का कोई ग्रुप है, किसी का कोई ग्रुप है, और अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए या बी है तो उसे अगर खून की जरूरत होगी तो उसे उसी ग्रुप का खून देना पड़ेगा, वरना उसकी मौत वाकई हो जाएगी, वो मर जाएगा। करबला में इस्लाम को खून की जरूरत थी, हुसैन अपने घर से उन्हें लेके आए जिनका ब्लड ग्रुप इस्लाम के ग्रुप से मिलता था। ये जो इस्लाम के रगों में खून रवा और दवा है, ये अबू तालिब का खून है। बस 57 बरस का भी अबू तालिब है, वादा तो सिर्फ अपनी जात तक किया था ना अबू तालिब ने, मगर रसालत की हिफाजत के लिए पूरी एक नस्ल तैयार करके रख दी अबू तालिब ने। 57 बरस का भी अबू तालिब करबला में, 34 बरस का भी अबू तालिब करबला में, 18 बरस का भी अबू तालिब करबला में, 13 बरस का भी अबू तालिब करबला में, 7 साल का भी अबू तालिब करबला में, 8 साल का भी अबू तालिब करबला में। ये सब वो थे जो अपना सर कटा के दीन को सुरखुरू करके सो गए, मगर एक 24 साल का अबू तालिब है जिसका जिहाद सबसे अलग है, सबसे मुख्तलिफ है। मुझसे मेरे कौसर भाई ने कहा, मसाहिब पढ़िएगा चौथे इमाम के, मेरा कलेजा फट रहा था, मैं कैसे पढ़ूं अपने इस मौला के मसाहिब, किस तरह पढ़ूं। सन 2011 में
मैं ज़ियारतों से मुशर्रफ हूँ। जो लोग ज़ियारतों पर गए वो फिर जाए, जो नहीं गए हैं मौला उन्हें जल्द बुलाए। अल्लाह करे वो असबाब फराहम हो जाए कि शाम का रास्ता खुल जाए। जब मैं गया था तो बस वो आखिरी ही दौर था, उस वक्त भी बीबी का रोज़ा 9 बजे बंद हो जाता था रात, जी भर के हम ज़ियारत नहीं कर पाते थे। एक दिन काफिले के सरबरा ने यह ऐलान किया कि कल हम बाजार शाम जाएंगे और वहां से जिंदान शाम की ज़ियारत करेंगे। सबके कलेजे फट रहे थे, मेरा भी कलेजा मुंह को आ रहा था। जब हम बाजार शाम के करीब पहुंचे तो मुझे इज्जत जहरा की कसम है, पैरों में लर्जा था, जैसे ही हम गाड़ी से उतरे ऐलान हुआ कि जितने भी काफिले में मर्द हैं वो एक दायरा बना ले और दायरा बना के नौहा पढ़ा जाएगा, बीच में मस्तूरात को रखे, क्योंकि ये बाजार शाम है, आज भी यहाँ ऐसे लोग होते हैं जो गुस्ताखी करते हैं, आज भी ये मंजर वहां देखने को मिलता है। जो लोग ज़ियारतों पर गए हैं वो मेरी तस्दीक करेंगे। नौहा पढ़ने वाले ने नौहा पढ़ना शुरू किया, आ गया शाम का बाजार कहाँ हो अब्बास। कलेजा मुंह को आ रहा था, मैंने अपनी इन आंखों से देखा शाम के बाजार में कुछ लोग जो खरीदारी कर रहे थे, जब उन्होंने हमें मातम पहते हुए जाते हुए देखा तो मुस्कुरा कर हंस हंस के हमारे सामने आ रहे थे और हमारा मजाक उड़ा रहे थे। उस वक्त मेरा कलेजा फट गया, हाय मेरे चौथे इमाम, आज भी ये आलम है मेरे मौला। जबकि हुकूमत इतनी सख्त नहीं, फिर भी लोग मजाक उड़ा रहे, हमारे कलेजे पे छुरियां चल रही थी मगर हम बर्दाश्त करते हुए जा रहे थे। ए मेरे मौला, हजारों का मजमा, हर तरफ से तारुफ हो रहा, ये सैलाब, ये रुकैया, ये सकीना, और मेरा इमाम अकेला हाथों में अदकड़ी, पैरों में बेड़ी। जज़ाकल्ला जज़ाकल्ला, हजारों का मजमा। सुन सकोगे मैं साहब, मैं सुनाता हूं ताकि ज्यादा से ज्यादा आंसू शहजादी के रूमाल में पहुंचे। सुनिएगा बस, 5 या 6 मिनट के अंदर मजलिस तमाम हो जाएगी। किसी ने मेरे 5वें इमाम से पूछा था, मौला आपके बाबा ने करबला से शाम तक कैसे सफर किया? आपके बाबा ने करबला से शाम तक कैसे सफर किया? मेरे मौला ने अमामा उतारा, जुल्फों को बिखराया, गरेबान चाक किया, सीने पे हाथ मारना शुरू किया, हाय मेरा बाबा, क्या मौला क्या मैंने गलत पूछ लिया, कुछ गलत पूछ लिया? काले तूने पूछी ऐसी बात है, मेरा कलेजा फट गया, बर्दाश्त कर सकेगा? सुन लेगा? सुन, मेरे बाबा ने करबला से शाम तक का सफर हालत रुकू में किया। हालत है रुकू में। पूछने वाले ने पूछा, मौला इसका क्या सबब था? कहा, सुन, मेरे बाबा के हाथों में हथकड़ी, पैरों में बेड़ी, गले में खारदार तौक जिसमें कांटे, गर्दन हिल नहीं सकती थी,
कमर में एक भारी लंगर बंधा था जिसका वजन मेरे बाबा के जिस्म से ज्यादा था, मगर इमामत को कोई वजन झुका नहीं सकता। का मौला फिर बाबा ने आपकी हालत रुकू में सफर किया कैसे जब इमामत को कोई वजन झुका नहीं सकता। का सुन, उस कमर के लंगर से एक जंजीर बांधी गई, उस जंजीर से एक तौख को बांधा गया। सुन लेना आजादारो, उस तौख को मेरे गले में पहना दिया गया। मेरे बाबा का कद बड़ा था, मेरा कद छोटा था। जब मेरा बाबा अपना सर उठाता तो वो जंजीर कसती, जंजीर से तौख की गिरफ्त मजबूत होती। मैं अपने हाथों से तौख को पकड़कर पंजे के बल खड़ा हो जाता, मुझे तकलीफ ना हो, इसलिए मेरा बाबा झुक के चलता था। मुझे तकलीफ ना हो, इसलिए मेरा बाबा झुक के चलता था। शाम के कैद खाने से रिहा होने के बाद 40 साल तुम्हारा इमाम जिंदा रहा। इन 40 सालों में तुम्हारे इमाम ने पानी के नहीं खून के आंसू बहाए हैं। यह मिजाजी गुफ्तगू नहीं है, यह हकीकी बात है। तुम खाली सुन लेते हो तो आंखों से आंसुओं की फरात बहने लगती है। इमाम ने तो यह मंजर अपनी आंखों से देखा है, जो ये मंजर अपनी आंखों से देखेगा वो खून के आंसू नहीं रोएगा तो क्या रोएगा। जैसे मिनहाल ताजियत के लिए आए, वैसे ही बहुत से चाहने वाले ताजियत के लिए आए। उसमें एक ताजियत के लिए आने वाला अबू मंजर मदायनी है, मदायन का रहने वाला। बस सुनिएगा, मजलिस तमाम हो जाएगी, बहुत रोएंगे इंशाल्लाह, और रोने में कमी भी ना कीजिएगा। ये मदायन का रहने वाला आया, दक्कुल बात किया, गुलाम ने दरवाजा खोला, इसने बताया मैं मौला का चाहने वाला हूं, पुरसे के लिए आया हूं। उसने कहा यहां मेहमान खाने में बैठिए, मैं इमाम को बुला के लाता हूं। वो अंदर गया, चौथे इमाम ने पूछा कौन आया है। मौला मदायन से एक चाहने वाला आया। चौथे अली ने हथेलियों को जमीन पर टेका, या अली कह के उठे, हाथ में असा है, कमर झुकी हुई है, जुल्फे सफेद हैं, ऋषि मुबारक सफेद है, या अली या अली या अली कहते हुए एक मर्तबा आए हुजरे में। जैसे ही चाहने वाले इब्ने मंजर ने ये देखा, एक मर्तबा उठ के इब्ने मंजर मातम करने लगा, क्या आप ही मेरे इमाम है। क्या इब्ने मंजर तुमने न पहचाना, अरे करबला से शाम तक हमारा क्या हाल था, मैं जिंदा वापस आ गया। एक मर्तबा चाले वाला कहता मौला का इब्ने मंजर करबला में भरा घर उजड़ गया। का मौला जो बात मिनहाल ले गई, मौला शहादत तो आपके घराने की मीरास है। का इब्ने मंजर तुमने ठीक कहा, शहादत हमारे घर की मीरास है। का ये भी हमारे घर की मीरास है कि हमारी माँ बहने बलवाए आम में हो और तारुफ कराया जाए ये अली की बेटियां हैं, ये आलम की शहजादियां हैं। आजादारों अरबाब मकातिल कहते हैं 7 मुसीबतें मेरे इमाम ने इस चाहने वाले को बताई, और वो अगर 7 मुसीबतें जाकिर पढ़ दे तो पढ़ने वाला जिंदा ना रहे।
सुनने वाले सुन के जिंदा ना रहे। सोचिए अपने मंजर मातम कर रहा, मौला सबसे ज्यादा मसाइब कहां पड़े? का शाम अशाम अशाम का मौला करबला में भरा घर उजड़ गया। मुझे नहीं पता मेरे मौला ने तीन बार शाम क्यों कहा, मगर मेरा दिल कहता है पहले शाम से मुराद बाजारे शाम, दूसरे शाम से मुराद दरबारे शाम, तीसरे शाम से मुराद जिंदाने शाम, जहां मासूम सकीना अपने भाई को छोड़ के मातम करो आजादारो। मौला मौला कोई मुसीबत सुना दीजिए। का इब्ने मंजर बस तू बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। का मौला अब जी के क्या करूंगा, जब करबला में भरा घर उजड़ गया, जब आप पर ये मसाइब पड़ गए, अब मैं जी के क्या करूंगा। मेरा मौला मुसीबत सुना। का इब्ने मंजर सुनो, जब हमारा शाम के बाजार में दाखिला हुआ, सिर्फ दो मुसीबतें ही मैं पढ़ सकता हूं, आप वही सुन ले, मजलिस खत्म कर रहा हूं, फिर आप जाने, आपकी आंखें जाने, रुमाल सैयदा जाने। काइबने मंजर जब शाम के बाजार में हमारा दाखिला हुआ, हजारों का मजमा, एक एक कदम तय करने के लिए घंटों लगते थे, हमें उधर से गुजारा गया जिधर यहूदियों के मोहल्ले थे। एक मर्दा इब्ने मंजर तड़पे, मौला यहूदियों का मोहल्ला कहां? यहूदियों के मोहल्ले से गुजारा गया। इब्ने मंजर खाली गुजारा नहीं गया, शिम्र मलून ने ऐलान किया ये अली की औलादे हैं, जिनको खैबर का बदला लेना हो इनसे ले ले, मातम करना। इब्ने मंजर कहता मौला तो क्या बदला लिया गया? कहा हाँ इब्ने मंजर बदला लिया गया। बस बेहोश हो रहा है इब्ने मंजर, मौला कैसे बदला लिया गया? कहा क्या बताओ इब्ने मंजर, इतना सुन ले बदला लेने के बाद ना मैं अपनी फूफी को पहचान पा रहा था ना मेरे फूफे, मातम करो माता। बस ना मैं अपनी फूफी को पहचान पा रहा था ना मेरी फूफी मुझे पहचान पा रही थी। बेहोश हो गए इब्ने मंजर। थोड़ी देर बाद होश में आए, मौला एक मुसीबत और नहीं इब्ने मंजर, का मौला आपको आपके हक का वास्ता। का इब्ने मंजर कलेजे पे हाथ रखो, इब्ने मंजर तूने क्या सुना है? का मौला एक मुसीबत मैं आते आते सुन के आया कि जब शाम के बाजार में आप बाबू सात के करीब थे तो कुछ काफिरा औरतें शाम की आले मोहम्मद पर पत्थर बरसा रही थी। का बस इब्ने मंजर तूने इतना ही सुना है? कहा हाँ मौला मैंने इतना ही सुना है। कहा सुन ये मसाइब की इंतहा नहीं है, मसाइब की इंतहा तो ये थी जिन्हें पत्थर न मिला वो अपने घर में पानी खौलाती और खौलाने के बाद छत पर आती, आने के बाद हमारे ऊपर वो खौलता हुआ पानी डाला जाता, सकीना मेरे दामने से लिपट गई, ए भैया मैंने अपना सर सकीना पे झुका दिया, सारा पानी मेरे सर पर आया, ये कह के मेरे मौला ने अमामा उतारा। ए इब्ने मंजर ले आओ ताबूत, ले आओ ताबूत, ए इब्ने मंजर ये उम्मत ने तेरे इमाम को अजरे रिसालत दिया है, संभल के ताबूत उठाना, उसका ताबूत है जिसके हाथों में हथकड़ियों के निशान, पाओ में बेड़ियों के निशान, वाह आबिदा वाह आबिदा वाह।
करते थे बानालो फरियाद ए सैयद सजा वो रो के हरम कहते थे बानालो फरियाद ए सैयद सजा अल्लाह ये कैसी पड़ी हम लोगों पे उफ़ताद ए सैयद सजाद मारा तुम्हें बेजुर्म खता जहरे बगासे और जुल्मो जफा से दुश्मन था तेरी जा का वली दे सितमी जात ए सैयद सजात है गिरिया कुना दर पे तेरे आज जादार ए आबिद बीमार है गिरिया कुना दर पे तेरे आज जादार ए आबिद बीमार ताबूत उठाते हैं तेरा बादिल नाशाद ए सैयद सजाद ताबूत उठाते हैं तेरा बादिल नाशाद ए सैयद सजाद पैदा न हुआ ऐसा कोई आबिदो जाहिर माबूद है शाहिर खालिक की रहा करती थी हर वक्त तुम्हें याद ए सैयद सजाद क्यों कर कोई कर सकता सीरी में इबादत ऐ वाए मुसीबत क्यों कर कोई कर सकता सीरी में इबादत ऐ वाए मुसीबत जिंदा में इबादत की पड़ी आपसे बुनियाद ए सैयद सजाद है गिरिया कुना दर पे तेरे आज आजादार ए आबिद बीमार है गिरिया कुना दर पे तेरे आज आजादार ए आबिद बीमार ताबूत उठाते हैं तेरा बादिल नाशाद ए सैयद सजाद मारा तुझे बेजुर्मो खता जहरे दगा से और जुल्मो जफा से मारा तुझे बेजुर्मो खता जहरे दगा से और जुल्मो जफा से दुश्मन था तेरी जा का वली दे सितमी जात ए सैयद सजाद रो रो के हरम करते थे बा नालो फरियाद ए सैयद सजाद।